28 का ही रोल नंबर मेरे पास में है। तो लेट्स स्टार्ट विथ द प्रॉब्लम द नेक्स्ट सिम्पटम्स दैट्स प्रॉब्लम विथ योर पीसी इज द सिस्टम इज कंप्लीटली डेड, बिल्कुल भी आपका पीसी का भी काम नहीं कर पा रहा है। सो फर्स्ट यू स्टार्ट विथ लूज कॉन्टेक्ट, ऑब्वियसली यू विल स्टार्ट विथ कि पावर केबल कनेक्टेड है कि नहीं, पावर केबल ऑन है कि नहीं, है ना। इवन यू कैन चेक कि देयर इज इन प्रॉपर इनपुट सप्लाई और नॉट। ओके, इनपुट सप्लाई तो चेक द इनपुट सप्लाई whether you are getting proper supply or not, and if you are getting supply from UPS, then check it ki whether UPS is turned on or not, it is giving you required voltage supply. So you can start with the checking from the power cable connection of power cable, then the input supply, both is okay, then check the SMPS connector, okay, power connector. When you open your PC, you will see that there is a 20 or 24 pin motherboard power supply connector that is basically used to give supply to your motherboard. Apart from this, there is a separate 4 pin power supply connector that is used to give supply to the VRM section. Okay, so it is sometimes it happens that whether either your main power supply connect power motherboard power supply connector is not connected properly, or your 4-pin VRM section power supply connector is not connected properly. So if you have recently uninstalled your just opened your PC and what inside the PC, and then you are trying to start your PC and you find that there is no display on the screen or the system is completely dead, it is very likely that you missed to connect the power cable of your motherboard or the 4-pin VRM section power cable. Okay, or it is not properly connected. So make sure that it is properly connected. Okay. So next point is this one, third one is now it comes to the failure of components. Okay. So the first thing you can suspect is the SMPS. That SMPS is not giving you the required voltage supply. So how you can go approach the problem? So in that case, so you will simply चेक द एस एम पी एस। हाउ यू विल चेक द एस एम पी एस, तो आप लोग क्या करोगे, यू कैन टेक इट आउट, यू कैन रिमूव द मदरबोर्ड पावर सप्लाई कनेक्टर एंड जस्ट कनेक्ट ग्रीन वायर विद द शॉर्ट ग्रीन वायर विद द ब्राउन वायर। ओके, देन व्हाट विल हैपन, इट विल ऑटोमेटिकली स्टार्ट योर पी सी, ऑटोमेटिकली स्टार्ट योर एस एम पी एस। ओके, यू हैव ऑलरेडी डन दिस एक्सपेरिमेंट अर्लियर एंड प्लीज कोई इस पे क्लिक मत कीजिए प्रेजेंट पे। तो हम लोगों का हम विल स्टार्ट अगर कंपोनेंट की फेलियर की बात है तो वी विल स्टार्ट विथ एसएमपीएस। एसएमपीएस को हम लोग चेक करेंगे, कैसे चेक करेंगे, तो आप पावर केबल मदरबोर्ड का रिमूव कर लीजिए एंड देन ट्राई टू sort green wire with black wire. Okay, and you will see that once you sort the both the pins, the SMPS fan will start. Arjun, आप बार बार क्लिक कर रहे हैं इस पे। तो एस एम पी एस को चेक कर लिया, अगर वो एस एम पी एस उसका फिर आप कनेक्ट करेंगे एंड आप पावर सप्लाई चेक कर लेंगे उसमें आउटपुट आ रहा है कि नहीं। अगर वो आ रहा है देन यू हैव टू गो अहेड विद द अदर प्रॉब्लम। अगर सप्लाई नहीं आ रहा है इसका मतलब है कि देयर इज समथिंग रॉन्ग विद योर एस एम पी एस। ओके, सो नेक्स्ट गो अहेड विद द अदर प्रॉब्लम। देर मे बी सम प्रॉब्लम विद योर प्रोसेसर, यू कैन स्टार्ट विद की प्रोसेसर को कनेक्ट करके देख लेते हैं। हालांकि प्रोसेसर अगर लूज कॉन्टेक्ट भी हो जाता है इन दैट केस नो कम्प्लीटली डेड का प्रॉब्लम नहीं आता है। मोस्टली ये प्रॉब्लम मदरबोर्ड के पूरी तरह से खराब होने के केस में ही आता है। तो यू कैन रिमूव दिस पॉइंट, प्रोसेसर इवन इफ प्रोसेसर इज डेड यू कैन यू विल बी एबल टू सी
some display. Okay, so these are the key points. If system is completely dead, it means that there is something wrong with your hardware. Okay, and mainly your SMPS or your motherboard. Okay, so one by one you can go ahead with the checking different devices like SMPS and motherboard, etc. Okay, these are some of the problems. Last day we discussed five different problems. This is the other problem that we commonly face in our day-to-day life. Now, let's go ahead with the next topic. That is, there is a diagnostic card available in the market so that you can troubleshoot, you can find out what's wrong with the motherboard. If the problem is localized to the motherboard, yes, there is something wrong with motherboard. So you can now try to find out what's wrong with the motherboard. Okay. So the what a diagnostic card is, basically a diagnostic card, or you can call it postcard. Basically, post. I think you all are aware of what post is. Post stands for power on self test. Okay. So power on self test basically is an operation using which your PC verifies all functioning of all the vital components of the computer, like your memory, like processor, like any IO devices, keyboard, mouse, your CD drive, your hard disk drive. It will verify whether all the devices are connected properly and it's working properly or not. First thing, it will verify whether the configuration is same or not. Whether, say, it is having information about the processor, that the process it is having a Pentium i3 processor with 3 gigahertz clock speed. Okay, so it will verify whether processor is having same specification or not. Okay, whether it is manufactured by Intel or not, its version is i3 or not, and its clock frequency is 3 gigahertz. So first thing, it will verify this one, and second thing, it will verify whether it's working properly or not. So it sends a handshake signal to, or test signal to the processor, and processor responds with its details. Okay, whether it's it is having same configuration. When it receives the message from the processor, it will verify the details available with them, the BIOS, and once it is okay, it will move ahead to the other device. Okay, so once processor is tested, now it will test the memory. Your RAM will be tested, your cache memory will be tested. Cache memory, that is L1, L2, these memory will be tested one by one. Then keyboard, mouse, every device will be communicated by the process, by the BIOS subroutine. Okay, and once everything is okay, it will go ahead with the booting process of the system. That is, it will start loading your operating system. Okay, that is basically post, power on self test. It is performed every time when you turn on your PC. So power on self test ek aisa process hai jo ki aapke PC ke proper functioning ko check karta hai. Kab karta hai? It is done when you turn on your PC. Whenever you turn on your PC, it will perform power on self test. Is process mein it wo verify karta hai sare physical components ko jo uske paas mein list available hai, और उसके फंक्शनिंग को चेक करता है कि वो प्रॉपरली अवेलेबल है भी नहीं है, तो वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है. वंस इट इज डन, देन इट विल गो अहेड विद द लोडिंग ऑफ द ऑपरेटिंग सिस्टम. ओके, सो डायग्नोस्टिक कार्ड बेसिकली यूज्ड टू परफॉर्म सिमिलर ऑपरेशन. ओके, व्हेन योर पीसी इज नॉट वर्किंग प्रॉपरली, यू आर हैविंग सम इशू, हार्डवेयर इशूज, नॉट सॉफ्टवेयर इशूज. जब कंप्यूटर कंप्लीटली डेड हो गया, सो यू कैन स्टार्ट विद यूजिंग डायग्नोस्टिक कार्ड. ओके, कैसा दिखता है डायग्नोस्टिक कार्ड? लेट्स हैव अ लुक ऑन हाउ इट लुक्स लाइक. दिस इज एक्चुअली योर डायग्नोस्टिक कार्ड. ओके, दिस इज वन ऑफ योर डायग्नोस्टिक कार्ड. यू कैन सी, यू कैन कनेक्ट इट टू पीसीआई स्लॉट. दीज आर, पहले ये जो है अवेलेबल हुआ करता था हमारे आईएसए स्लॉट्स में कनेक्ट करने के हिसाब से. अभी ये पीसीआई इंटरफेस के साथ में आता है, इसका मतलब है यू कैन कनेक्ट इट टू PCI slot. Okay, and you can observe one thing, that here it is having a 7-segment display.
I hope you are aware of 7-segment display. What is 7-segment display? Why we are calling it 7-segment display? Because if you count number of lines here, there are 7 lines used to display particular character. Okay, so you can count it 1, 2, 3, 4, 5, 6, and middle 1, 7. So 7 segments are there to display. Say if you have to display 7, it will use top one and the right two section. Okay. एक डिस्प्ले करना है तो आठ सातों सेक्शन को ऑन कर देगा. तो डिपेंडिंग ऑन क्या करेक्टर क्या आपको डिस्प्ले करना है उसके बेसिस पे डायग्नोस्टिक कार्ड में ऐसा दो ब्लॉक्स बना, 7 सेगमेंट रहता है. अभी पहले का डायग्नोस्टिक कार्ड में 2 रहता था, अभी के डायग्नोस्टिक कार्ड में 4 रहता है. एंड बाद के डायग्नोस्टिक कार्ड अभी अभी जो आ रहा है इट कम्स अप विद LCD डिस्प्ले. ओके, सो फर्स्ट थिंग अबाउट डायग्नोस्टिक कार्ड इज इट कम्स अप विद PCI or ISA interface, or it comes up with USB interface also. Okay, so आज के generation का जो cards है, उसको पहले तो आया तो पहले card जो आया वो card PCI ISA के साथ में आया, लेकिन अभी के साथ में क्या problem आ गया है? इसमें mention नहीं है notes में ये, but अभी के card के साथ में क्या problem आ गया है? कि अभी जो आपका motherboard क्या करता है कि does not sends पावर सप्लाई टू PCI. ओके, वो PCI को पावर सप्लाई देना बंद कर दिया या वो पोस्ट कोड भेजना बंद कर दिया है. इसकी वजह से क्या हो रहा है कि इफ यू हैव कनेक्टेड योर PCI कनेक्टेड योर डायग्नोस्टिक कार्ड ऑन PCI स्लॉट, सो इट विल नो लॉन्गर रिसीव मैसेज ड्यूरिंग पोस्ट ऑपरेशन. ओके, सो इन दैट केस इट इज रियली टफ टू इम्पॉसिबल टू डायग्नोस योर प्रॉब्लम्स. सो अभी क्या आ गया, यू कैन सिंपली कनेक्ट इट टू योर USB पोर्ट. आप USB पोर्ट में कनेक्ट कर दीजिए, USB पोर्ट से आप उससे कनेक्ट करके जो भी मैसेज है डिस्प्ले कर सकते हैं. चेक कर करेगा क्या ये भी पोस्ट जैसा ऑपरेशन परफॉर्म करेगा एंड इट विल सेंड मैसेज टू ऑल वाइटल कंपोनेंट्स. या आपका PC जो आप टर्न ऑन कर दीजिए और वो जो पोस्ट चल रहा है उस पोस्ट के कोड को हिसाब से वो भी सारा ऑपरेशन परफॉर्म करता चला जाएगा. And it will display you 2 digit. अगर 2 7-segment display लगा हुआ है, दो अलग अलग है, तो it will display you 2 digit code. और अगर 4 segments लगा हुआ है ऐसा 7 segments, तो 4 digit code आपको भेजता है. Okay? So 2 digit code और 4 digit code में क्या difference हो गया? तो 2 digit code के help से आपके पास में limited scope था characters को display करने का. 4 segment आ गया. So you can display more number of problems. Okay, so what happens is it used to display hex code, hexadecimal code generate करता है. I think कि electronics के बच्चे इस चीज के बारे में aware हैं. उन्होंने microprocessor पे काम किया हुआ है, microprocessor kit पे operation perform किया हुआ है. तो उस case में क्या होता है कि whenever you work on a microprocessor, you actually write hex code for performing particular operation. Okay, so ऐसा ही कुछ यहाँ पे भी होता है. से particular section is not performing well, so it will display you hex code for it. And how you will identify what is the meaning of this hex code? Say A10, it will display AB. It is displaying you AB. So what will happen? So AB का जो meaning है, it is actually defined in a catalog provided by the diagnostic card. Diagnostic card manufacturers अलग अलग हैं, उनका hex code vary कर सकता है from one PC to another PC. Okay, from one card to another card. So you have to go with the book, the guidelines given by or the tools given by the or booklet given by the diagnostic card manufacturer. कि इसका मतलब क्या है? Okay, so you connect the diagnostic card, turn on your PC. It will verify the post process and display you massive. What kind of message? It will display you hex code. Okay. So just read out what is written here so that I don't miss any point. Okay. The first point is about post. Okay. I think it's clear. A post card can be used to monitor the system's power on self test or to diagnose problem with it. Okay. So this is first point is about. It monitors the power on self test performed by the circuit board depending on the message it receives. Okay, second point is about
the postcard provides information even when a standard display is not available. मतलब क्या हो गया कि PC on हो रहा है but it is not displaying anything. How you will identify what is wrong with your PC? So it is with the help of that hex code. It will display you information what is wrong with your PC. So ये आपको उस समय भी display कर रहा है जबकि आपके PC पे कोई display नहीं आ रहा. Either because क्यों डिस्प्ले नहीं आ रहा है तो हो सकता है कि ऐसा किसी डिवाइस पे आप काम कर रहे हैं लाइक सर्वर ऐसा पीसीज है जिसपे की जनरली मॉनिटर्स कनेक्टेड नहीं रहता है. ओके सो यहाँ पे आपका क्या है कि अगर ऐसा कोई डिवाइस है जिसपे की आपका आइदर बिकॉज कनेक्टिंग मॉनिटर इज इम्प्रैक्टिकल मतलब उसमें आप मॉनिटर कनेक्ट नहीं कर सकते हैं इस वजह से ऐसा है एंड दूसरा है और बिकॉज द फेलियर अकर्स बिफोर द वीडियो सब सिस्टम इज ऑपरेशनल या जैसे ही आपका वीडियो की आने की बारी थी उससे पहले सिस्टम फेल हो जा रहा है और स्क्रीन पे कुछ भी नहीं आ पा रहा है. इन दैट केस हैक्स कोड के फॉर्म में वो आपको इंफॉर्मेशन को डिस्प्ले करेगा. ओके तो लेट्स कम ऑन टू द थर्ड पॉइंट. थर्ड पॉइंट इज अबाउट A diagnostic test card can be installed in PCI. Already I told you it can be installed on ISA. Even pehle ka jo diagnostic card tha, it comes up with ISA interface. So that you can install it on ISA slot. And uske baad jo abhi ke samay mein jo aa raha hai, wo PCI slot mein connect karne ke liye aa raha hai. And uske baad bhi jo ab aa raha hai, now you can connect it to your USB port. Hai na? The USB port gives you lots of convenience. When I say that you have to connect a card inside your PC, for that you have to open your PC, connect it, then you start your PC. उसमें problem भी था, difficulty भी थी. दूसरा क्या है कि अभी का motherboard support नहीं कर रहा है PCI slot के message उसके post के समय message sending को. Okay, so it does not send anything into PCI slot when post is performed. In case that case आपको पता नहीं चलेगा पीसीआई कार्ड बता नहीं पाएगा कि एग्जैक्टली प्रॉब्लम क्या है. सो देन यू हैव टू रिलाय ऑन अदर पोर्ट. तो यूएसबी पोर्ट के साथ में दोनों कन्वीनियंस है, इजी टू कनेक्ट एंड दूसरा कि अभी का मदरबोर्ड इसको सपोर्ट भी कर रहा है. सो राइट नाउ वी आर यूजिंग यूएसबी डायग्नोस्टिक कार्ड टू ट्रबल सूट आवर फॉर्म सो इट कैन बी कनेक्टेड टू यूएसबी. ओके दिस इज द नेक्स्ट पॉइंट. Now next come on to, I have already shown you the picture of diagnostic card. Okay, so here it is written about 7-segment display. So a diagnostic, it generally comes up with 7-segment display, LED display. Okay, now these cards are available with LCD display also. Matlab, pehle to kya tha ki do 7-segment hai, to two digit code dikhayega, aapko hex code dikhayega, 4 7 segments है तो 4 को हेक्स कोड दिखाएगा आप. नाउ अभी क्या हो गया कि एलसीडी है तो एलसीडी जिसके साथ में आ रहा है उसमें ऐसा कर दिया गया कि डायरेक्टली डिस्प्ले द कंपोनेंट आई मतलब से आईसी नंबर कि आईसी कौन सा आईसी खराब विच आईसी इज नॉट फंक्शन ये आपको डिस्प्ले कर देगा. तो आपको हेक्स कोड पढ़ने की जरूरत नहीं है. सिंपली इट इज गोइंग यू आईसी नंबर जस्ट रिप्लेस द आईसी नंबर एंड योर पीसी इज रेडी फॉर फंक्शनिंग. ओके सो नेक्स्ट इज The 7-segment display, the similar point it is here. The 7-segment display generates 2-digit hex code, whereas diagnostic card with LCD display can generate 4-digit code. The card is supplied with post code table for problem description. Okay, the hex code मिल गया. उस hex code को decode करने के लिए कि exactly इस code का मतलब क्या है, आपको उसके साथ में पोस्ट कोड का एक टेबल दे देगा जिससे आप पता कर सकते हैं कि एग्जैक्टली प्रॉब्लम कहाँ है, क्या प्रॉब्लम है हमारी. ओके तो ये हो गया डायग्नोस्टिक कार्ड. तो वेयर डायग्नोस्टिक आस्क यू कि वेयर डायग्नोस्टिक कार्ड इज यूज्ड और व्हेन यू डायग्नोस्टिक कार्ड इज यूज्ड तो इट इज यूज्ड व्हेन देयर इज समथिंग रॉन्ग विथ योर मदरबोर्ड. ओके मदरबोर्ड तक सिग्नल नहीं पहुंच रहा है, मदरबोर्ड का कोई सेक्शन खराब है या पोस्ट परफॉर्म कर रहा है तो उस समय कहाँ प्रॉब्लम आ रहा है, इस चीज को डिबग करने के लिए हम लोग पोस्ट कार्ड का इस्तेमाल करते हैं. ओके तो दिस इज द यूज ऑफ पोस्ट कार्ड एंड इट विल डिस्प्ले यू हेक्स कोड एंड बाय इंटरप्रेटिंग द हेक्स कोड यू कैन आइडेंटिफाई व्हिच सेक्शन इज फॉल्टी. ओके
आपको अब एक एक करके, पहले का डीप लेवल टेस्टिंग मेथड्स क्या होता था, टीवी खराब हो गया है मल्टीमीडिया लीजिए एंड नाउ चेक वोल्टेज एट डिफरेंट पॉइंट्स। इवन मदरबोर्ड के साथ में भी ये ट्रू था कि हर जगह पॉइंट्स पे वोल्टेज चेक करते चल रहे हैं, कहाँ वोल्टेज आ रहा है कहाँ नहीं आ रहा है। नाउ यू नॉट टू डू ऑल, आपको ये सब करने की जरूरत नहीं है, सिंपली इंस्टॉल द कार्ड इन द यूएस, कनेक्ट द कार्ड इन द यूएसबी पोर्ट एंड जस्ट चेक, इट विल टर्न ऑन योर पीसी, इट विल ऑटोमेटिकली टेल यू व्हिच सेक्शन इज फॉल्टी। ओके नाउ अब बारी ये है कि भैया पता चल गया तो अब क्या, नाउ यू कैन स्टार्ट रिपेयरिंग योर पीसी मदरबोर्ड। ओके लेकिन मदरबोर्ड के साथ में मैंने लास्ट कल परसों की क्लास में मैंने कहा था कि देयर आर सम चैलेंजेस व्हाइल रिपेयरिंग अ मदरबोर्ड। सबसे पहला चैलेंज इसमें नहीं लिखा हुआ है, इट इज दैट यू नीड टू हैव अ प्रॉपर टूल किट, दैट इज यू नीड टू हैव प्रॉपर डी सोल्डरिंग स्टेशन, है ना। वो नहीं कि स्टार्ट वर्किंग विथ सोल्डरिंग आयरन, यू नीड टू हैव अ प्रॉपर सोल्डरिंग एंड डी सोल्डरिंग स्टेशन। ओके उसमें क्या होता है कि एक सप्लाई आईसीज को रिमूव करने के लिए इट विल सिंपली सप्लाई यू सम कुछ हीट अप कर देगा उसके पिन पे एंड सिंपली यू कैन टेक इट अप, उसको आप प्लग से उठा के निकाल सकते हैं। तो आपको मैनुअली उसमें कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। आप सोल्डरिंग वायरन के सोच कर लेकर के सोच रहे हैं कि मैं रिपेयर कर लूंगा, इट इज वेरी ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल। यस कर सकते हैं, इफ सम कैपेसिटर इज डैमेज, कोई कैपेसिटर डैमेज हो गया है तो आप उसको रिप्लेस करना चाह रहे हैं, देन यू कैन डू इट विथ योर सोल्डरिंग आयरन। बट इफ यू आर थिंकिंग दैट यू विल रिप्लेस योर आईसी विद द हेल्प ऑफ सोल्डरिंग आयरन, इज लिटरली इम्पॉसिबल। सो यू नीड टू हैव अ प्रॉपर टूल किट एंड दैट इज यू नीड टू हैव, यू कैन हैव, यू नीड टू हैव सर डायग्नोस्टिक कार्ड, यू नीड टू हैव प्रॉपर डी सोल्डरिंग सोल्डरिंग स्टेशन। ये सबसे पहला चीज, चलिए आपके पास कंपोनेंट आ गया, पर ये टूल किट आ गया, now it's time to find the problem. आपने डायग्नोस्टिक कार्ड के हेल्प से प्रॉब्लम फाइंड कर लिया कि यस दिस कंट्रोलर आईसी इज नॉट वर्क, से जीएमसीएच इज नॉट वर्क। ओके तो द इंपॉर्टेंट पॉइंट अबाउट जीएमसीएच आईसीएच इज दैट दीज आर यू ऑलरेडी अवेयर दैट जीएमसीएच आईसीएच इज बेसिकली योर चिपसेट, ग्राफिक्स एंड मेमोरी कंट्रोलर हब एंड आईसीएच इज इनपुट आउटपुट कंट्रोलर हब। तो इस these two ICs or chipset basically uses BGA, that is ball grid array. Okay, ball grid array means that it is having balls and just it is pasted on the motherboard. Okay, it is not soldered, it will be heat up kiya, solder uske upar mein aa gaya and just it will be posted on the motherboard. So it is almost not, it is impossible to desold and remove GMCH and ICH. ओके तो अगर आपको पता भी चल गया कल को कि यस मेरा जीएमसीएच खराब हो गया है, तो खराब हो गया है तो थ्रो योर मदरबोर्ड, बिकॉज इट्स नॉट पॉसिबल टू रिपेयर और रिमूव और इवन रिमूव जीएमसीएच फ्रॉम योर मदरबोर्ड। तो जब आप उसको रिमूव ही नहीं कर पाएंगे तो यू वॉन्ट बी एबल टू इंस्टॉल अनदर और सोल्ड अनदर जीएमसीएच आईसी। तो अगर प्रॉब्लम जीएमसीएच आईसीएच के साथ में आ गया, यस इफ इट इज समथिंग रिलेटेड टू ड्राई सोल्डरिंग, तो हीटअप वगैरह करके करते क्या है मदरबोर्ड जो रिपेयर जो करते हैं वो, तो जनरली क्या करते हैं सारे ड्राई सोल्डर का, लास्ट क्लास में हम लोगों ने फाइट किया था, ड्राई सोल्डर मतलब कि सोल्डर दिख रहा है लेकिन वो अंदर से कॉन्टेक्ट छोड़ दिया है, देयर इज नो कनेक्शन बिटवीन कंपोनेंट्स एनीमोर। ओके वो उसका रेमेडी क्या है, अगर मॉइस्चर लगे आर यू प्लेस इट ऑन, आप उसको हीटअप कर दीजिए। हीटअप करने का होम रेमेडी क्या है, मॉइस्चर लगा हुआ आपको लग रहा है तो आप क्या करिए उसको कि कवर करके सनलाइट में डाल दीजिए। कवर करके इसलिए क्योंकि डायरेक्ट सनलाइट ठीक नहीं है, दे आर ईप्रोम जो कि यूवी रेस से ही रेस होता है, तो उसको डैमेज ना हो इसलिए उसको आप कवर पैकेट में डाल करके उसको धूप में डालिए। हीटअप होगा तो मॉइस्चर वगैरह रिमूव हो जाएगा। ड्राई सोल्डर वगैरह से बचने का तरीका क्या है, जो कंपोनेंट आपको दिख रहा है आप उसको सोल्डरिंग आयरन से फिर से एक बार सोल्डर करते चले जाइए, टच करते चले जाइए। और आपके पास में प्रॉपर सोल्डरिंग स्टेशन वगैरह है तो वो क्या करते हैं कि सिंपली जीएमसीएच आईसीएच इन सब को हीटअप कर देंगे, ताकि अगर वहां पे कोई लूज कॉन्टेक्ट डेवलप हो गया या ड्राई सोल्डर हो गया है तो अपने आप ठीक हो जाए। ओके देन यू कैन ट्रेस इट अगेन, अगर लूज कॉन्टेक्ट होने के मतलब आईसी का कॉन्टेक्ट छूट गया है, कोई पिन मिस कर रहा है, अगर वो उसका ड्राई सोल्डर हो गया है तो वो ठीक हो जाएगा, मॉइस्चर वगैरह की वजह से प्रॉब्लम हो तो वो ठीक हो जाएगा। बट इफ इट इज डेड, इट इज फॉल्टी, so it is not possible to replace GMCH and ICH. Okay, now let's come on to the
अगर आपको बोल रहा है कि यस आईडीई कंट्रोलर इज डैमेज, सो व्हाट यू कैन डू, तो अब जो है मेरे को पता चल गया कि आईडी कंट्रोलर खराब है. अब मेरे पास में वो आईडी कंट्रोलर मिलेगा कहाँ से? हाउ यू विल परचेज इट? इट इज नॉट अवेलेबल. दीज स्पेयर पार्ट्स कंपोनेंट्स आर नॉट अवेलेबल इन द मार्केट. मिलता क्या है मार्केट में? तो यस यू कैन से यस मेरा जो एक 2000 माइक्रो फेराड का एक कैपेसिटर है एंड 20 वोल्ट का, वो खराब हो गया है, सो यू कैन रिप्लेस. वो आपको मिल जाएगा, नहीं है नियर बाई मार्केट में मिलेगा तो यू कैन फाइंड इट एनी वेयर. दूसरे सिटी से आप उसको परचेस कर सकते हैं, ऑनलाइन मार्केट से परचेस कर सकते हैं, यू कैन बाई इट. ओके, सो दैट कैन बी रिप्लेस्ड. बट ऐसा कोई कंपोनेंट फेल हो गया, कंट्रोलर आईसी फेल हो गया, तो एवरी मदरबोर्ड इज हैविंग डिफरेंट कंट्रोलर आईसी. ये कंपनी का अलग है, दूसरी कंपनी का अलग है, सेम कंपनी से इंटेल का आप यूज कर रहे हैं, इंटेल का दूसरा मदरबोर्ड आप यूज कर रहे हैं, तो बोथ आर हैविंग डिफरेंट डिफरेंट आईसी. तो आप जो चाहेंगे कि वो कंपोनेंट मिल जाए, तो अब आपको क्या करना पड़ेगा, यू हैव टू फाइंड. आपको मार्केट में आप नोएडा एंड कोलकाता इसमें रोड पे लेके लोग बेचते रहते हैं पुराने मदरबोर्ड जो खराब हो चुका होता है, 100 रुपीज 50 रुपीज 200 रुपीज में स्क्रैप में लोग उठा लेते हैं, जो भी ऐसा काम करते हैं मदरबोर्ड रिपेयरिंग का, वो ऐसे मदरबोर्ड को उठा लेते हैं. वो क्यों? क्योंकि उसमें से कभी कोई ऐसा मदरबोर्ड आ गया जो कि फॉल्टी है, तो उसका दूसरा आईसी अगर वो सही है तो उसको निकाल करके हम लगा देंगे. तो इट टोटली डिपेंड, दिस बिजनेस इज टोटली डिपेंडेंट ऑन कि वो मदरबोर्ड आपके पास रिपेयर के लिए आया है, और अगर उसका कोई लूज कॉन्टेक्ट वाला प्रॉब्लम है तो हीटअप करके हम दे दिया, जब तक चलना है चलेगा. अगर कंट्रोलर आईसी खराब है तो आप कंट्रोलर आईसी मतलब जो जीएमसीएच आईसीएच खराब है तो यू कैन नॉट बी रिपेयर्ड. अगर कोई सिंपल कंपोनेंट खराब है यू कैन रिप्लेस इट. बट अगर आपका कोई कंट्रोलर आईसी डैमेज हो गया है तो अब इस बात पे वो डिपेंड करेगा कि सेम मेक का सेम वर्जन का मदरबोर्ड मार्केट में आपको पुराना खराब अगर मिल जाए तो आप उसको रिमूव करेंगे एंड आप उसको इंस्टॉल करेंगे, दैट देन ओनली यू कैन रिपेयर. सो इसलिए ये दीज आर द चैलेंजेस. नंबर वन इज प्रॉपर टूल किट. नंबर टू, यू कैनॉट रिपेयर रिप्लेस जीएमसीएच आईसीएच. नंबर थ्री, इट डिपेंड्स ऑन कि कौन सा कंपोनेंट आपके उस तरह का मदरबोर्ड सिमिलरली आपके पास में खराब पड़ा हुआ है कि नहीं पड़ा हुआ है, तो इस बात पे आपका डिपेंड कर रहा है. इसीलिए मदरबोर्ड का रिपेयरिंग होता है मार्केट में बट बहुत सक्सेसफुल नहीं है, एंड लेकिन अगर हो गया तो चीपर है. इंस्टेड ऑफ बाइंग अ मदरबोर्ड, न्यू मदरबोर्ड का आप खरीदने जा रहे हैं, परचेस करने जा रहे हैं, जिसका कॉस्ट आपको 4000 और 3000 आ रहा है, उसकी जगह पे मदरबोर्ड आप रिपेयर करने जाएंगे तो 7750 में आपका मदरबोर्ड रिपेयर हो जाएगा. सो डेफिनेटली इट इज गोइंग टू सेव योर मनी, बट दीज आर द की चैलेंजेस. ओके, सो लेट्स वी आर डन विद द मदरबोर्ड रिपेयरिंग पार्ट. सो मदरबोर्ड रिपेयरिंग डिपेंड्स ऑन डायग्नोस्टिक का, डिपेंड्स ऑन टूल्स एंड अवेलेबिलिटी ऑफ कंपोनेंट्स. ओके, लेट्स कम ऑन टू द बायोस कोड्स. ओके, सो बायो बीप कोड्स, एरर कोड्स. So, BIOS generates some codes. When you turn on your PC, it is having some problem. It will generate some beep codes. Okay, kuch beep codes ko generate karega. Jaise ki long beeps, continuous beeps. So, there is something wrong with your memory. Okay, so each BIOS is having different set of codes. So, you can see it on internet. Internet pe aap isko dekh sakte hain. Jis bhi company ka BIOS aapke PC mein hai, sabka alag alag hai. एक का आज कुछ मैं आपके साथ में शेयर करूंगा. ओके, तो ये क्या लिखा हुआ है जस्ट उसको एक बार रीड आउट कर लेते हैं इसको. सम नंबर ऑफ शॉर्ट बीप्स दैट आर साउंडेड बाय द बायोस अपॉन स्टार्टअप व्हेन अ मेमोरी कैश और प्रोसेसर एरर इज एनकाउंटर्ड. कुछ नंबर ऑफ बीप कोड्स, कभी एक बीप, कभी दो बीप, कभी तीन बीप, कभी शॉर्ट, कभी लॉन्ग बीप्स रहता है जब आपका बायोस ऑपरेशन परफॉर्म होता है, जब कंप्यूटर को ऑन कर रहे हैं, पोस्ट जब हो रहा है तो उसमें मेमोरी के लिए अलग है, गैस मेमोरी है तो उसके लिए अलग कोड है, प्रोसेसर का एरर है तो उसके लिए अलग कोड है. दीज आर न्यूमरस, देयर आर न्यूमरस बीप कोड्स पैटर्न्स लॉन्ग एंड शॉर्ट बीप्स डिलीवर्ड इन ग्रुप्स, है ना, मतलब कि बहुत सारा बीप पैटर्न्स है, कभी लॉन्ग बीप है, कभी शॉर्ट बीप है, और डिलीवर्ड इन ग्रुप्स मतलब कभी एक बीप होगा, कभी दो बीप होगा, कभी पांच होगा, कभी सात होगा. तो लेट्स हैव अ लुक ऑन
deep code of AMI BIOS. Okay, AMI BIOS, AMI is a manufacturer of BIOS. तो उसका कुछ बीप कोड हम लोग देखते हैं, जैसे वन बीप, एक भी बीप करके रुक गया, तो बोल रहा है रिफ्रेश एरर है। तो उसमें बोल रहा है कि मेमोरी को एक बार फिर से खोल के रिमूव करते हो, उसका मेमोरी के साथ कॉम्युनिकेशन में प्रॉब्लम हो रहा है, तो मेमोरी को रीइंस्टॉल करके देख लीजिए, नहीं ठीक हुआ तो उसको रिप्लेस करना पड़ेगा। टू बीप्स आया आपके पास, तो पैरिटी एरर, इट इज अगेन रिलेटेड विद मेमोरी, मेमोरी को फिर से आप मेमोरी के साथ कॉम्युनिकेशन प्रॉपर नहीं हो पा रहा है, पैरिटी सिग्नल्स उसको नहीं मिल पा रहा है, इसलिए वो आई थिंक पैरिटी से आप लोग अवेयर है, ओके ना, चेक्स एरर्स करेक्शन कोड है एक्चुअली पैरिटी। तो नेक्स्ट इज योर थ्री बिप, थ्री बिप्स क्या है, तो थ्री बिप इज बेसिकली योर अगेन मेमोरी एरर, वो बोल रहा है कि फर्स्ट 64 KB का मेमोरी में कुछ प्रॉब्लम है, तब तीन बिप आता है, ओके, तो उसमें भी आप रीइंस्टॉल या मेमोरी, दीज आर बेसिकली रिलेटेड टू योर मेमोरी। नेक्स्ट इज फोर बीप्स, अगर चार बीप आ गया, मतलब आप टर्न ऑन के वहाँ बीप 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 बीप, चार बीप आकर चुप हो गया, कुछ नहीं बोल रहा है, इट मीन्स देर इज समथिंग रॉन्ग विद द टाइमर, ओके, क्लॉक पल्स जनरेटर जो है, या जो क्रिस्टल क्लॉक पल्स जनरेटर है, टाइमर है, उसके साथ में प्रॉब्लम है आप, ठीक है। सो फाइव बीप्स के केस में बोल रहा है कि प्रोसेसर फेलियर, प्रोसेसर के साथ में वो कम्युनिकेट नहीं कर पा रहा है, तो प्रोसेसर का लूज कॉन्टेक्ट वगैरह आप चेक कर लीजिएगा, ओके। अगर आपका 6 बीप्स है, तो 6 बीप्स के केस में कीबोर्ड कंट्रोलर फेलियर, मतलब कीबोर्ड के साथ कम्युनिकेट नहीं कर पा रहा, उसका कंट्रोलर उसको रिस्पॉन्ड नहीं कर पा रहा। 7 बीप्स अगर है, तो 7 बीप्स के केस में आपका वर्चुअल मोड एक्सेप्शन एरर, ओके, तो वर्चुअल मोड में वो ट्रांसमिट नहीं, ट्रांसफर नहीं हो पा रहा है, उसकी वजह से ये प्रॉब्लम हो रहा है। एंड 8 बीप्स अगर है, तो डिस्प्ले मेमोरी फेलियर है ना, डिस्प्ले का अपना एक मेमोरी होता है, वीडियो मेमोरी रैम जिसको बोलते हैं, या वीडियो रैम बोलते हैं हम लोग, क्योंकि ग्राफिक्स कार्ड वगैरह के साथ में रहता है, तो वो फेल कर गया, ओके। तो 9 बीप्स अगर आ रहा है, तो 9 बीप्स के आने के केस में आपका रॉम बायोस का चेकसम फेलियर है, ओके, ये जनरली आपके इसके केस में होता है, इट जनरली हैपेंस इन केस ऑफ योर मेमोरी, सीमॉस बैटरी वगैरह प्रॉपर नहीं रहता है, उस केस में ये प्रॉब्लम क्रिएट करता है, ओके। नेक्स्ट इज योर 10 बीप्स आ रहा है, तो चेक सीमॉस शटडाउन रजिस्टर फेलियर, ओके, तो सीमॉस रिलेटेड प्रॉब्लम है, ओके। लास्ट इज 11 बीप्स अगर आ रहा है, तो L2 कैश फेल कर गया है, और कंटिन्यूस अगर बीप आ रहा है, तो वो मेमोरी और वीडियो फेलियर के केस में आ रहा है, ठीक है। So these are basically related to beep codes. Okay, so we are almost completed this module, है ना? So I am just stopping.